हम इंसान घोड़ों की सवारी करते हैं, गधों की सवारी करते हैं, यहाँ तक के शुतुरमुर्ग की भी सवारी करते हैं, पर इन ज़ेब्रास की सवारी क्यों नहीं करते, जबकि इन्हें तो गधों की जगह होना चाहिए था। भाई सबसे पहले तो ये जान लो कि ज़ेब्रास घोड़ों और गधों की तरह पालतू नहीं होते। इनका कोई भरोसा नहीं कि ये कब शांत रहें और कब गुस्से में आकर लात मारने लगे। इनका स्वभाव बिल्कुल ही अलग होता है, मतलब ये सिचुएशन को समझ नहीं पाते और कभी भी घबरा जाते हैं। साथ ही उनका बैक यानी उनकी पीठ इतनी मजबूत नहीं होती कि वो एक इंसान को संभाल पाए। आपको जानकर हैरानी होगी कि इनके किक मारने की वजह से बब्बर शेर तक की जान चली जाती है। मतलब हॉर्सेस तो बेचारे खुद को बचाने के लिए हमला करते हैं, पर ये तो सीधा जान से मारने के लिए हमला करते हैं। इसीलिए इन्हें ना ही पालो तो ही बेहतर है।